किसान देखिए बोट ये लेकर डॉल्फिन नो कैसे एंट्री जोन आदमी में को जा रहा बचाता था, है तभी कोबरा के उसके हाथ सामने से। अचानक देखिए एक बड़ा कोबरा आ जाता कोबरा है। के किसान देख के पूरा डर जाता हंगामा है। कर रहा कोबरा है किसान उसको। को वहां से भगाने के लिए जोर से पानी उछालता है, जिससे एक बड़ी पानी का अभी लहर उसको पानी किसान का की नीचे तरफ गिरा आती है, देगा। जिससे बोट और किसान दोनों पलट जाता है। किसान पानी में डूबने देखिए वो लगता है। नीचे तभी एक नीचे जा डॉल्फिन रहा था आता और लेकिन किसान डॉल्फिन को आके अपने बचा पीठ लिया पे उसको। बिठा के नदी किनारे छोड़ देता है। किसान घर जाता और रेस्क्यू वो टीम को अभी कॉल कर आदमी देता। रेस्क्यू रेस्क्यू टीम टीम को नदी कॉल कर किनारे रहा है। जाता देखिए और रेस्क्यू उस टीम बड़े आ रहे कोबरा को हैं पकड़ कर ले जाता है। ये सब और देख कोबरा डॉल्फिन को रोने लेके चला लगता गया। है, प्लीज क्योंकि किसी सब्सक्राइब ने कीजिए, लाइक लाइक